हाय फ्रेंड तुम मैंने केनता अच्छो आशा कर भल से स्वागत कर यूट्यूब चैनल जदू ब्लॉग के। तो आज गोटे फेर थे न्यू ब्लॉगटे देखिए ब्लॉगटा टी यूनिक होगा। यूनिक माने काना कि आम नुआपड़ा जाइलु आउ मोर बाइकटा बाट नसीगला आ से जगह आम बाइकटे माइक कर नुआपड़ा गलु और से जगह फेरलु भी तमें बाइकटा रिपेयरिंग नहीं पार्ला। तो बाइक सजबार लगे बेसी रेट पड़वा बोले आउ इंजिन काम करवा पड़वा बोलछन। तो से गाड़ी के तो बने दी कारण तो नहीं जानी बाकी से जगह बाइक छाणी कर रहीचु और से जगह बाइक नहीं जाऊँ से बाइक कंडीशन केनता अच्छे केनता बनईछन किंबा केनता रेडी कर देछन से जिनिसटा आपने देखिए और सीधा आम जाऊँ यहाँ बैग नहीं आ फिलहाल केन बाइक गोटे धरिक जाऊँ देख तो फाइनाली भाई देखु तो जेएसपी रे जाऊे तो जेएसपी वाला के डाक दमा। हाँ बोलो भाई सुनवा कि नहीं सुने तो देखना सीट तो जमा मगमा हो देखो तो देखी पार ये जगह ना हमार बाइकटा खराब होता और ये जगह आम सजावा ले देलु से जगह पहुँची गलु देख फिलहाल तो किसी काम लगे तो क्या चलाबू चला देखु फ्रेंड जेनटा कि रोहित से बाइकटा चलाते आसूचे आ मुई तो अलग बाइकटे धरीचे आना हो भल करुचे कि नहीं चलवा चल कि चलते आग चल आग चल।